वरकत और देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रहमान ऑटोज़। ये मेरे पास गाड़ी है, ये एक्स करोला 2020 मॉडल। इस गाड़ी में इस फायर का मसला है। सबसे पहले इसका कंप्रेशन चेक करते हैं। हाँ ब्रदर, स्टॉप। ये देखें, ये सिलेंडर 1 है, ये 125, ये तो ठीक है। 125 कंप्रेशन बिल्कुल वो सही नहीं था। सिलेंडर 2 का चेक करते हैं। हाँ ब्रदर, तो इसकी क्या कंडीशन आती है? स्टॉप। ये 125 से भी डाउन आया, इसका मतलब ये हो कि सिलेंडर का कंप्रेशन उससे भी वीक है। ये सिलेंडर 3 का चेक करते हैं। हाँ ब्रदर, क्लास 125, इसका भी बिल्कुल गुड नहीं है, लेकिन सही है, लेकिन सिलेंडर 2 का कंप्रेशन कुछ वीक है। अब सिलेंडर 4 का चेक करते हैं। ये सिलेंडर 3 था, सिलेंडर 4 का चेक करते हैं। ये सिलेंडर 4 है। हाँ ब्रदर, तो इसका हम अब कंप्रेशन चेक करते हैं। क्लास, ये देखें, ये सिलेंडर 4 का कंप्रेशन जो है वो 100 पे भी बहुत मुश्किल से गया है। इसका मतलब ये है कि सिलेंडर 4 में प्रॉब्लम है, सिलेंडर 4 में प्रॉब्लम है। तो जब भी गाड़ी मिसफायर कर रही हो, ये देखें, इसके प्लग भी चेंज हो गए। ये प्लग न्यू डाले हैं, बिल्कुल सही है। इसके प्लग भी चेंज हो गए, इसकी कॉइलें भी सब ठीक हैं बिल्कुल। तो गाड़ी में कोड आ रहा है P219F का, P219F का कोड आ रहा है। और कोड आने के बाद हमने इसका प्रोसेस होता है, हमने इसके इंजेक्टर भी क्लीन करवा दिए, प्लग भी नए चेंज कर दिए। चेंज करने के बाद इसका मैप सेंसर, एयर फ्लो सेंसर है जो, ये भी हमने वॉश करके लगा दिया। उसके बाद ऑक्सीजन सेंसर भी हमने, कैटालिटिक भी चेक कर लिया। तो लास्ट पे इसका कंप्रेशन चेक किया गया। तो इसका सिलेंडर 2 एंड सिलेंडर 4 में कंप्रेशन वीक है, सिलेंडर 4 में तो बहुत वीक है। इसका मतलब ये हुआ कि सिलेंडर 4 के या तो वाल्व ख़राब हैं या नीचे से पिस्टन ख़राब है। तो जब भी गाड़ी में मिसफायर हो तो प्रेशर गेज से, कंप्रेशन गेज से पता चल जाता है कि हेड में प्रॉब्लम है या सिलेंडर में प्रॉब्लम है। अगर जो आपकी कंप्रेशन गेज वर्क नहीं करेगी, बिल्कुल ज़ीरो कंप्रेशन दे रही होगी, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका वॉल लीक है या वॉल बेंड हो गया या वॉल काम नहीं कर रहा। अगर जो आपकी गेज थोड़ा कंप्रेशन दे रही होगी, यानी कि कुछ भी थोड़ा सा गेज काम करेगी, जैसे ये 100 पे जाकर रुक गया, ऐसे 20 पे जाएगा, 50 पे जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके हेड के वाल कुछ बेहतर हैं, बिल्कुल बेहतर नहीं लेकिन कुछ बेहतर हैं। आपका पिस्टन है, जो पिस्टन के रिंग ख़राब हो गए हैं। तो समटाइम गाड़ियाँ ऐसी होती हैं जो ऑयल कंजप्शन नहीं होता गाड़ी में, ऑयल कंजप्शन बिल्कुल नहीं होता, लेकिन गाड़ी में मसला ये आता है कि गाड़ी में इंजन में पावर नहीं होती, पिक नहीं होती। सही है, इंजन जब अच्छा कंप्रेशन नहीं होगा तो इंजन में पिक नहीं आएगी। जब इंजन में पिक नहीं आएगी, गाड़ी पेट्रोल ज़्यादा यूज़ करेगी, पिक नहीं होगी, एसी पे गाड़ी नहीं चलेगी, एसी ऑन करोगे गाड़ी में पावर नहीं आएगी। सही है, खड़ी गाड़ी में आप एक्सीलेट करेंगे तो इतने मज़े से तब भी एक्सीलेटर नहीं होगी। तो इसलिए ज़्यादा तोड़ फोड़, ज़्यादा खोलने की बजाय एक गेज लें, गेज के साथ जो भी हमारे मैकेनिक सर आते हैं वो गेज के साथ कंप्रेशन चेक करें, उससे पता चल जाता है कि कौन सा सिलेंडर ज़्यादा वीक है। तो जैसे मैंने चेक किया, इसका सिलेंडर 4 बहुत ज़्यादा वीक है और सिलेंडर 2 भी कुछ वीक है। तो अब हम कस्टमर से बात करते हैं कि वो क्या कहता है। उसके बाद इसका जो भी, अगर से हम इसका इंजन कस्टमर खुलवाने पर एग्री हो जाएगा, कहेगा कि ये रिपेयर करवाना है, इसका इंजन खोलेंगे, उसकी नई वीडियो बना के आपके साथ शेयर करेंगे। अगर से कस्टमर कहता है कि इसका इंजन चेंज करना है,
तो वो फिर एक अलग बात है। तो जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपनी राय का इजहार करें, 5 वक्त नमाज़ पढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।